पिघल जाते
से कलाम शेर है, इसमें अहमद का वजीफा है हर एक गम का इलाज, इसमें अहमद का वजीफा है हर एक गम का इलाज, लाख कतरे हो इसी नाम से टल जा कतरे हो इसी नाम से चल जाते हैं, और जब करम होता है हालात बदल जाते हैं, और को काबाए मकसूद ही मानूं खालिद, आपको काबाए मकसूद ही मानूं खालिद, क्योंकि आपके दर पे सब अरमान निकल जाते हैं, आपके दर पे सब अरमान निकल जाते हैं, गम सगीरा तस्कीन में ढल जाते हैं, जब करम होता है हालात बदल जाते हैं। الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لا شريك له ولا نذير له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا أعلانا وأولانا نورنا ونور دنيانا ونور ديننا ونور قبورنا ونور صدورنا ونور قلوبنا ونور أفضلنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطنا، سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأدخله بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد،
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد صل على آل محمد صل على جمال محمد صل على كمال محمد صل على قال محمد صل على هار محمد صل على نفس محمد صل على روح محمد صل على جسد محمد صل على ولد محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. يا إلهي جب تک جسم میں جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے میں رہوں یا نہ رہوں پر دل یہ دعا ہے بنزا کے وقت ہمارا سلامت ایمان رہے. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی میں اسی لیے مسلمان میں اسی لیے نمازی خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. شان صدیق و فاروق دا کی دساں کیتا اللہ نے جنہ دا اونچا شان سبز گنبد دے اندر جو سجدی سی تھا کملی والے دلاراں دے کمیاں گئی. مولا صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم ثم الرضا عن ابی بکر وعن علی وعن عثمان ذی الکرم. پروردگار عالم جل جلالہ و امن و رحمہ و تم برحمہ و اعظم شانہ وحدہ لا شریک حمد و ثنا آقا نامدار مدنی تاجدار حبیب کردگار احمد مختار جان کائنات اصل کائنات روح کائنات باعث تخلیق کائنات منبع کمالات بہائے کائنات سیاہ لا مکان سید مرسلان شہن شاہ کل مکان شاہ خوبان سید الانبیاء امام الانبیاء خطیب الانبیاء شافع روز جزا احمد مشتبہ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس و طہر پہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام برادران اسلام عزت ماب دختران اسلام آج کا یہ پروگرام امیر المومنین امام المتقین خلیفہ برحق خلیفہ بلا فصل افضل الخلق بعد الانبیاء والمرسلین بالتحقیق حضرت سیدنا ابو بکر صدیق عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ و نام آپ کی یاد میں انعقاد پذیر ہے. خداوند قدوس کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک حق سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں عشق میں غلامی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ بات کو انشاءاللہ اول آخر سنیں گے تو کئی باتیں آپ کے ذہن میں ایسی آئی جو عمر پر آپ کو فائدہ دیں گی. کیونکہ آج ذکر ہم کر رہے ہیں پہلے مومن کا پہلے مسلمان کا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفادار جان ساتھ باشعار دوست ساتھی خلیفہ وزیر مشیر بڑے آپ کے القابات ہیں لیکن یہ ساری باتیں گفتگو میں آئیں. میں نے آپ کے سامنے دسویں پارے یہ آیت مبارکہ تلاوت کی ہے جس میں ہجرت کا ذکر ہے اور حضرت ابو بکر صدیق کی سیابیت کا ذکر ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن مجید فرقان حمید میں
बड़ी आयात तैयबात मिलती हैं जो इनकी अजमत में शान में नाज़िल हुई हैं। तो ऐसी हस्ती का जिक्र अगर लफ्ज़े सिद्दीक पे करूं तो बात यहीं चली जाएगी, अगर हिजरत की बात करूं तो मैं तो आशिक मिजाज आदमी हूं क्या अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की शिफा की बातें करना, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत वाली बातें करना, ये मेरा मिजाज है। तो रास्ते में जितने वाकयात आए बात इसी पे चली जाएगी। और अगर मैं बात करूँ सैयदना सिद्दीक अकबर की खिलाफत की तो इतना सुनहरी दौर है कि बात उसी पे घूमती रहेगी। अगर मिसाल के मैं बात करूँ कि अफवान कैसे हुए तो यकीन जाने कि उसका एक अपना ही रंग है। तो लिहाजा मैंने कोशिश की कि मैं खुलासा तकदीम करके आपकी गुजार कर दूँ, क्योंकि महीने दो महीने के बाद आना होता है, न जाने इसके बाद हमें कब मौका मिले, मिले या ना मिले तो अल्लाह पाक को पता है। तो इसलिए तो जो फरमाए सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आपने ज़माना जाहिलियत में भी ना कभी कुफ्र किया ना शिर्क किया और ना बुत की पूजा की। किताबों में आता है कि जब आप थोड़े से बड़े हुए तो आपके वारिस जिनका नाम था अबू कुहाफा आप बुत खाने में लेकर गए और कहने लगे कि बेटा ये हमारे माबूद हैं, ये हमारे खालिक हैं, हमारी तकदीर के ये मालिक हैं, इनको सजदा करो। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपका बचपन था, आपने बुत को खिताब करके कहा कि मैं भूखा हूं, अगर वो खुदा है तो मुझे खाना खिला, मैं नंगा हूं, अगर वो खुदा है मुझे कपड़ा पहना, मैं बीमार हूं, अगर वो खुदा है मुझे शिफा दे। लेकिन कोई जवाब ना आया, आपने एक पत्थर पकड़ा और फरमाएगा तुम्हें मारने लगा हूं, अगर वो खुदा है तो अपने आप को मुझसे बचा। आपने पत्थर मारा और बुध के टुकड़े टुकड़े हो गए। आपके वालिद लेकर उनकी वालिदा के पास आए, आपने कहा कि तेरे बेटे ने अजीब काम किया है। तो वालिदा ने यह कहा इसे कुछ ना कहो कि जब ये मेरे पेट में थे तो मुझे गैब से आवाजें आती थी कि या मतल्लाह बिल तहकीक अब शरीम बिल वलद रकीक इस्मुहू फिस समाए सिद्दीक व साहिब मोहम्मद व रफीक, कि अल्लाह की बंदी तुझे खुशखबरी हो कि तेरे घर वो बेटा आ रहा है जिसका आसमानों में नाम सिद्दीक है और जो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिहाबी और रफीक होगा। इसलिए से पूछना कहो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ज़माने जहलियत में भी कभी कुफ्र शिर्क नहीं किया और सलीम उल फितर ताब शख्सियत है। दावा नबूवत हुआ मेरे और आपके आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से दो साल छोटे थे उम्र में, तो मुल्के शाम में गए, आपने एक ख्वाब देखा और ख्वाब में क्या देखते हैं कि चांद और सितारे आपकी गोद में आ गए और आपने उनको पकड़कर सीने से लगा लिया है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपने बारगाह में आने से पहले ये मुल्के शाम में थे, एक राहत के पास ये मुखबिर के पास गए, उसे कहा कि मैंने इस तरह ख्वाब देखा है। तो उस राहत ने यह पूछा कि आप ये बतलाए आपका खानदान कौन सा है। आपने फरमाया कुरैश। कहा किस शहर से आए। फरमाया मक्का से। क्यों आए हो। फरमाया तजारत के लिए। उसने कहा कि तुम्हें खुशखबरी हो कि पैगंबर आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ला चुके हैं और दुनिया में तुम उनके वजीर होंगे और उनके विसाल के बाद तुम उनके खलीफा होंगे।
حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان نبوت سن رکھا تھا. اس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے, آج میں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے. عرض کیا کہ حضور کوئی معجزہ دکھلائیں. آپ توجہ فرمائیں کہ صدیق صدیق کے نعرے لگانا یا شان صحابہ کھڑا مارنے والے, لیکن ان باتوں سے نظر چرا لینا یہ انصاف کے خلاف ہے کہ سیدنا صدیق اکبر مومن کیسے ہو گئے, ایمان کیسے لائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے, عرض کرتے ہیں سرکار کو معجزہ دکھائیے, تو میرے اور آپ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا ابو بکر یہ بتلا جو ملک شام میں دیکھا ہے کسی معجزے سے کم ہے. آپ نے فوراً کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو. اور آپ کا ایمان لانا کیا تھا, اگر کسی بندے کو کہیں خواب بھی آتی ہے تو میرے نبی اس کو بھی جانتے ہیں. یہ ابو بکر صدیق کا ایمان تھا. دعا کر کے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی پر ایسا ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ ایمان جو ہے یہ بنیاد ہے, اس کے آگے اعمال ہیں یہ پھل پھول ہیں. پھل پھول تبھی لگتے ہیں جب جڑیں مضبوط ہوتی ہیں. جتنا ایمان اچھا ہوگا اتنے اعمال کے اندر ایک ذائقہ ہوگا, اعمال کے اندر چاشنی ہوگی, اور چہرے پہ نور ہوگا, سینے میں سرور ہوگا. حضرت زبیر بن مطعم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ وہ جلیل و قدر صحابی ہیں کہ جو قیدی چھڑانے کے لیے آئے تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس, نماز مغرب کا وقت تھا اور سرکار نماز پڑھا رہے تھے, تو 27 پارے کی آیات طیبات بطور کتاب مستور فی رب مرشود والبید المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور, کیسا سما ہوگا کہ قرآن نماز میں وہ ہستی پڑھ رہے ہیں جن پر قرآن نازل ہوا ہے. آج دیکھیں اگر ایمان ہو موجود تو قاری صاحب پڑھنے والے تو بے ساختہ زبان سے نکلتا ہے سبحان اللہ. کوئی آدمی پوچھے جی کیا کہا جا رہا ہے, پتہ نہیں مزہ بڑا ہے. ٹھیک ہے, ایمان ہے اور مسلمان کو سرور آنا چاہیے, لیکن وہ سما کیسا ہوگا کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام تلاوت فرما رہے ہیں اور حضرت زبیر انہوں نے سنا اپنے کانوں سے, تو سرکار نے سلام پھیرا, جسم کانپ رہا تھا. عرض کی حضور آئے تو کسی اور نیت سے تھا لیکن اپنا غلام بنا دیں. یہ وہ صحابیاں فرماتی ہیں کہ میں ملک شام میں گیا, ملک شام کے لوگ یہودی تھے زیادہ تر, اہل کتاب تھے, انہیں پتا چلا کہ مجھے کوئی آدمی آیا ہے, کثرت سے وہ جمع ہو گئے اور کہنے لگے یار ایک بات بتلا کہ تیرے شہر میں ایک نبی ہے اور امی ہے, اور اس نے دعویٰ کر رکھا کہ میں نبی ہوں, کیا آپ اس کو جانتا ہے؟ حضرت زبیر آپ فرماتے ہیں ہاں الحمدللہ کثرت سے لوگ ان کے حلقے غلامی میں آ رہے ہیں اور ان کا دین جو ہے یہ پھیلتا جا رہا ہے. وہ کہنے لگے کہ کیا تو ان کو دیکھا ہے اور بتا سکتے ہیں ان کی شکل کیسی ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں بتا سکتا. ایک کمرے میں لے گئے, اس کمرے کے اندر بڑی بڑی تصویریں تھیں, کیونکہ نسل در نسل یہ بات تو آ رہی تھی کہ پیغمبر آخر الزمان تشریف لا رہے ہیں. کمرے میں تصویریں کریں, میرے سے کون ہے وہ نبی؟ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نظر اس طرح دوڑائی, دیکھا فرمایا میں تو وہ نہیں ہے. کہتا چلو آگے دوسرے کمرے میں لے گئے اور سب سے پہلے اور بڑے اہم جگہ پہ سرکار کی تصویر انہوں نے لگائے رکھی تھی جو آپ نے کتابوں میں دیکھی, نقشہ دیکھا. کہنے لگے میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے کہا کہ امتحان ہو ذرا. میں نے کہا کہ تم یہ بتلاؤ ہیں ان کے اندر ہی, لیکن تمہیں کس ہستی کی انتظار ہے؟ انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تصویر پہ ہاتھ رکھا اور کہنے لگے کہ ہمیں ان کی انتظار ہے. حضرت زبیر فرماتے ہیں کہ بالکل صحیح ہے, یہ نبی ہے امی ہے, کسی استاد سے پڑھا نہیں, کسی سکول میں گئے نہیں, لیکن جو خبریں دیتے ہیں
ये खबरें हैं इसी पाक की खबरें और बिल्कुल तुम ठीक कह रहे हो। हजरत जुबैर फरमाते हैं कि मैंने देखा कि एक बंदा है, उसने नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्वीर के अंदर आपके पांव पे हाथ रखे हुए हैं और चेहरा नजर नहीं आ रहा। मैंने कहा कि ये कौन है, तस्वीर देख रहा है, पहचान ही रहा, लेकर हुजूर अलैहि सलाम के पांव पे हाथ रखे तो कहने लगे कि हमने अपनी किताबों में पढ़ के ये तस्वीर बनाई थी कि ये आदमी है, नाम इनका अबू बकर और सिद्दीक का लकब है और ये उस नबी उम्मी के दुनिया में वजीर होंगे और उनके विसाल के बाद उनका खलीफा होंगे। तो क्या अबू बकर को जानता है? आपने फरमाया जानता हूं, बिल्कुल ये उनके वजीर हैं और इसमें कोई शक वाली बात नहीं। तो पहली किताबों में भी हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु आपका लिखा हुआ था कि सरकार के वजीर होंगे और विसाल के बाद नबी अलैहि सलातो सलाम जानशीन खलीफा। और हुजूर अलैहि सलातो सलाम ने इरशाद फरमाया, फरमाया कि मेरे दो वजीर जमीन पे हैं और दो आसमान पे हैं। आप देखें कि वजीर किसके होते हैं, क्या किसी बेख्तियार बंदे के वजीर होते हैं या बादशाह के वजीर होते हैं? मेरे अल्लाह ने अपने प्यारे हबीब अलैहि सलातो सलाम को कायनात का बादशाह बनाया, रहमत आलम बनाया। ये तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है और भी हदीस किताबों में है और ऑथेंटिक हदीस है। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि मेरे दो वजीर जमीन पे हैं और दो वजीर आसमानों पे हैं। आसमानों पे मेरे वजीर जिब्रील और मिकाईल हैं और जमीन पे अबू बकर और उमर हैं। तो जिनकी कबीना अर्शों पे रहती है उस बादशाह का आलम क्या होगा, उस प्यारे आका अलैहि सलातो सलाम का आलम क्या होगा? ये है मेरे नबी अलैहि सलातो सलाम की शान और अजमत। आए हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर अल्लाह तआला की बारगाह में मैं चंद एक आयतें तैयबा को सुनाता हूं, फिर इंशाल्लाह इसका जिक्र करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में जब जा सैयदना सिद्दीक अकबर की तस्दीक फरमाई, अगर कोई बद नसीब या बदबख्त उनके ईमान में शक करे तो अपनी आखिरत को तबाह कर सकता है, लेकिन सिद्दीक अकबर के मुकाम में कोई फर्क नहीं आ सकता। चौथा पारा है हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप यहूदियों के मदरसे में गए। एक यहूदी आलिम आया, नाम उसका फखास था। आपने फरमाया फखास बात यह है कि तू जाहिल तो है नहीं, तू आलिम है, साहिब इल्म है, साहिब किताब है, तेरे पास ये किताब का इल्म है और सही सी बात बता कि क्या नबी अलैहि सलातो सलाम का जिक्र किताबों में नहीं है और तुम्हारी कितनी बदनसीबी है कि सुन के भी जान कर भी ईमान नहीं ला रहे और इस तरह करके मान लिया नबी अलैहि सलातो सलाम का, नमाज अदा कर और अल्लाह ताला का जी असरा दे, इसकी बजाय को अच्छी बात करता। उसने कहा कि अल्लाह का जी असरा दो। आपने फरमाया, कहने लगा कि हम तो फिर गरीब हुए और तुम्हारा अल्लाह मांगत है फकीर है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक के मिजाज के अंदर लड़ाई नहीं थी, नाराजगी का उसे बहुत काम था, लेकिन आप इस वैद पर कि अल्लाह पाक उसे फकीर कहा है, आपने जोर का जुल्म उसके मुंह पे थप्पड़ मारा। फरमाया मुझे शर्म नहीं आती कि अल्लाह पाक को तू मांगत कह रहा है और जब तुम भी मानते हो कि सारी कायनात का मालिक और खालिक राज़िक अल्लाह है और खुदा भी तो इनका रहा है। यो ये शिकायत लेकर हुज़ूर अलैहि सलातो सलाम की बारगाह में गया, कहता है कि आपके अबू बकर ने मुझे थप्पड़ मारा। हुज़ूर अलैहि सलातो सलाम ने बुलाया, फरमाया अबू बकर को बुला हुआ है, फरमाया हाँ क्या थपड़ गया इसको? अर्ज किया कि हुजूर मुझसे बर्दाश्त नहीं हो सका, इसलिए अल्लाह पाक की तौहीन की और कहा है कि अल्लाह पाक ये फकीर है और हम गरीब हैं। तो मुझे गुस्सा आ गया, आप मुझसे पूछा कि तूने ऐसा कहा है? उसने साफ इनकार कर दिया, कहने लगा नहीं मैंने ऐसी बात नहीं की।
तो हजरत अबूबकर सिद्दीक ने अर्ज किया कि हुजूर ने ये झूठ बोल रहा है। इतनी देर में नबी अलैहिस्सलाम की चेहरे मुकद्दसा मुतहरा पर वही के आसार नमूदार हो गए और सरकार ने वही की कदर फरमाया। अल्लाह पाक फरमाता है लकद समी अल्लाह हो قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء। अल्लाह पाक ने सुन लिया उन लोगों की बात जिन्होंने कहा कि अल्लाह फकीर है और हम गरीब हैं। यानी ये आयत पाक हजरत अबू बकर सिद्दीक की सदाकत में नाजिल हुई कि जिस तरह सूर्य से रोशनी जुदा नहीं हो सकती, चांद से चांदनी जुदा नहीं हो सकती, इस तरह अबू बकर से सदाकत जुदा नहीं हो सकती कि जिनकी तईद में शान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने पाक कलाम को नाज़िल फरमाया था। ऐसे आगे चले हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ये बावफा और जा निसार साथी जनाबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका का निकाह हुआ। तो आप हजरात ने वो बात वो किस्सा सुना होगा कि मुनाफिकीन ने उम्र मोमिनीन पे तोहमत लगा दी, नाउज़ बिल्लाह सुमर नाउज़ बिल्लाह के इनका दामन जो है जैसे उस सुफयान के साथ दरदार हुआ है और ये मुनाफिकों ने बात मशहूर कर दी। तो एक आदमी था उनमें जिसका नाम था मस्ता और ये जो मस्ता था हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इनके एक खालाजाद बहन थी उसका बेटा था। रिश्ते में ये बांधने लगता और ये बहुत गरीब था। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक इसकी बड़ी माली आन किया करते थे कि गरीब है अजीज भी है, लेकिन उस ग्रुप में ये सबसे आगे पेश पेश था इस बात को मशहूर करने में। और जब हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला पता चला तो आपने इस पर जो ख्याल फरमाते थे, जो शफकत करते, इयानत करते, खिदमत करते, हेल्प करते, आपने वो रोक दी और रब्बे कायनात ने आयात तैयबात नाज़िल फरमा दी। फरमाया कि वला शाकिरुल फज़्ल मिनकुम वस्साति अय्युतु लिल क़ुरबा वल याफू वल यस्फा अला तुहिब्बून अन यग़फिरल्लाहु लकुम। इस आयत का मफ़हूम यह है कि जो साहिब फजल है, सरवत है, माल वाले हैं, अच्छे हैं, उन्हें चाहिए उनको माफ कर, दरगुजर कर दे, माफ कर दे। और सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको माफ किया। नबी अली से फरमाया अबू बकर ये तेरी शान में नाज़िल हुई, आपने उसको माफ किया और पहले से ज्यादा खिदमत करना शुरू कर दिया। आगे आपने सूरह रहमान के अंदर एक आयत सुनते हैं आप कि वाले मर खाफ मकाम रब्बी जन्नतान फदिय की आला रब्बिकुम आतुकदिबान। इस आयत का शान नज़ूल यह है वाले मकूम कि हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप एक बाग में खड़े थे, आपने देखा एक परिंदा, वो बड़ी खुशी से कभी इधर कभी उधर जा रहा है। आपने देख के ठंडी हवा भरी सांस लिया, कहा कि तू कितना खुश नसीब है कि मरने के बाद तुझे कोई हिसाब नहीं होगा, काश तेरी जगह मैं पैदा हो जाता कि मरने के बाद मुझे हिसाब ना होता, बस दिल ही दिल के अंदर अल्लाह पाक से डर रहे हैं और इतना खौफ पैदा हुआ। और याद रखना कि जिस बंदे का जितना बड़ा मुकाम होता है वो अल्लाह पाक से उतना बड़ा डरता है। आप और ये अल्लाह की जिंदगी पढ़े ना, सारी सारी रात खुदा की बात कर रहे हैं और शाह का वजू किया है, सुबह तक दूसरा वजू नहीं। तो आज के दौरे हाजिर के पी उनका लिबास देखे, उनकी गाड़ियां देखे, उनकी कोठियां देखे, और जो अमीर होता है उसके दरवाजे खुले हैं तो गरीब का तो पता नहीं है जाए, इससे मैंने क्या लेना है। नाउज बिल्लाह मिन ज़ालिक अस्तर को क्या मिशक कोई मरीज इस तरह खारिश करे तो पीर साहब ये ईशा की बड़े शायरी का नजराना निकाल लेना है, ये तो हालत होगी। वो अल्लाह वाले ऐसे नहीं थे, उनके दिलों में ये बातें नहीं थी, सारी सारी जिंदगियां खुदा की बात कर रहे हैं। तो हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला ये बात कर रहे हैं और अल्लाह का खौफ है जो हजूर अलैहिस्सलाम पर यह वही नाजिल हो गई कि वाले मन खाफ मकाम रब्बे ही जन्ना था कि जो अपने रब से डर कर खड़ा हो गया
उसके लिए एक नहीं बल्कि खुदा ने दो जल्दे रखे और ये भी तुम अपने रब की किस किस नेम को झुटलाओ। और ये आयतें का ये बात भी हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर की शान में नाजिल हुई। अल्लाहु अकबर। हजरत इमाम राजी रहमतुल्लाह ताला ने बड़ा प्यारा वाक्या लिखा है। अभी तक आप ना सदाकत के पास सुन रहे हैं, बार को समय दे जाते आप फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने सैयदना सिद्दीक अकबर को एक अंगूठी दी, फरमाया कि जाओ इस पर लिखा के लाओ ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह पाक का नाम। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर गए और नक्काश से ये कहा इस पर लिखो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। नक्काश ने लिखा, अंगूठी दे दिया, अंगूठी लेके चले और जब वो अंगूठी नबी अलैहिस्सलाम के पास आई, ऊपर लिखा हुआ था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अबू बकर ने सिद्दीक खलीफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू बकर को बुलाओ। आए अर्ज किया हुजूर हाजिर, फरमाया ऊपर क्या लिखा हुआ? आपने देखा तो ये तीन कलिमात थे। अर्ज किया हुजूर मेरा खुदा जानता है कि मेरे इमाम ने ये गवाही नहीं दी कि अल्लाह का नाम आपके बगैर में लिखा, क्योंकि कौन सी बात है जिसमें खुदा ताला के नाम के साथ आपका नाम नहीं। ये मैंने जरूर कहा है उसको कि लिखो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, लेकिन जो आगे है ये मैंने नहीं कहा और ना मैंने लिखवाया है। इतनी देर में सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम हाजिर हो गए। अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह बार फरमाता है कि अबू बकर ने ये पसंद नहीं किया कि हबीब तेरे और मेरे नाम के नाम में जुदाई हो जाए, और मैंने ये पसंद नहीं किया कि तेरे नाम में अबू बकर के नाम में जुदाई हो जाए। आगे हमने खुद लिखवाया है, आप अंदाजा फरमाइए मुकाम है सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का। हदीस में आता है एक गजवा हुआ, गालिबन गजवा हुदा या दौर है, रात को मैंने कोशिश की मुझे गजवा मिले लेकिन वक्त मुख्तसर था, मैं उस पर डिटेल से नहीं जा सका, लेकिन बात ठीक है। एक गजवा है, एक मई सवा का एक बेटा था, बेटा बड़ा लाडला बड़ा प्यारा, तो हर माँ को अपने बच्चे बड़े प्यारे होते हैं, लेकिन वो माँ कितनी शान वाली है जो दीन के लिए अपने बच्चों को वक्फ करती है और कुर्बान करती है। और आज भी अगर माँ की यह ख्वाहिश पैदा हो जाए कि मेरा बेटा दीन सीखे, वल्लाह वो माँ बाप की कदर करेगा, इज्जत करेगा, उसको पता है कि माँ बाप का मुकाम क्या है। आज अगर घरों में इसे बेसकूनी है ना, परेशानी, उसकी वजह यह बच्चों का मोल देते नहीं है और ना ही उनको दीन सिखाते, तो फिर यही कुछ हो। अर्दस वो मई साहब का बेटा शहीद हो गया, तो जब वो जंग खत्म हुई वापिस से अब आ रहे थे, सबसे पहले नबी अलैहिस्सलाम से मुलाकात उस मई साहब, वो पूछते हैं हुजूर मेरे बेटे का क्या हाल है? आपने फरमाया मेरे पास अली आ रहा है, उसे पूछ लेना। और इतनी देर में हैदर करार हो रहे तशरीफ लाए, वो मई कहती अली मेरे बेटे का क्या हाल है? और मौला अली ये समझ गए कि नबी अलैहिस्सलाम ने उसको नहीं बतलाया, इसके दिल में कहीं चोट न लगी। आपने फरमाया कि मेरे पास वो उस्मान आ रहे हैं, उसे पूछ लेना। चुनावी थे उस्मान गनी आ गए, वो मई अर्ज करे उस्मान उठ जाए मेरे बेटे का क्या हाल है? हजरत उस्मान गनी ने यह सोचा, ना तो नबी अलैहिस्सलाम ने बतलाया ना अली मुर्तजा ने बतलाया, तो लिहाजा मैं भी नहीं बतलाता। आपने फरमाया कि मेरे पास वो अबू बकर आ रहे हैं, क्योंकि हर महाज में अबू बकर साथ होते सरकार के, लेकिन आखिर वक्त तक यानी पहले नहीं आते थे, आखिर वक्त तक उसी जगह पर रहते। इतनी देर में सैयदना सिद्दीक अकबर आ गए हैं, माई कहते अबू बकर मेरे बेटे का क्या हाल है? आपने फरमाया कि मेरे पीछे तेरा बेटा आ रहा है, वो तो शहीद हो गया और बेजान जिस्म पड़ा है, फरमाया मेरे पीछे तेरा बेटा आ रहा है। और नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए,
अर्ज किया कि हुजूर मई साहब ने पूछा है, मैंने देखा कि आपसे बात कर रही थी और अली से बात कर रही थी, उस्मान से बात कर रही थी, तो मेरे जेहन में ये बात आई कि आपने नहीं बतलाया, तो मैंने नहीं कहा तेरा बेटा शहीद हो गया है, मैंने कहा पीछे आ गया और इतनी देर में देखा कि वो लड़का और माँ उसकी वो दोनों सीने से मिल रहे, प्यार कर रहे हैं और जिब्रील अमीन आ गए। अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पाक फरमाता है कि अबू बकर ने कहा था कि तेरा बेटा पीछे आ रहा है, आज अगर ये ना आता तो अबू बकर की सदाकत में फर्क आ जाता, इसलिए मैंने कहा है कि रूह लौट जा और इसको जिंदा कर, इसकी मां से इसकी मुलाकात कर। ये शान है सैयदना सिद्दीक अकबर का रजी अल्लाह तआला अन्हु कि अल्लाह पाक ने इनके बाद में सदाकत कैसे रखी। और हजरत मौला अली करम करीम आप मिंबर पे बैठे हुए हैं, आपने अल्लाह की कसम खाई, देखिए मैं कसम खाऊंगा मुझे सही तरीके से जानते नहीं, पता नहीं मैं झूठी खाऊं सच्ची खाऊं, दोनों तरह का इस्तेमाल हो सकता है। लेकिन हजरत अली मुर्तजा का जमाना जानता है झूठी कसम खाना तो दूर की बात है, झूठ उनके करीब नहीं आ सकता था। चुनांचे आपने कसम खाई मिंबर पर बैठकर, फरमाया कि अल्लाह की कसम इन्नल्लाह का दर तला मेरा समय अबू बकर सिद्दीक, कि अबू बकर का जो लकब सिद्दीक है ये अल्लाह पाक ने आसमान से नाजिल फरमाया, ये आसमान से नाजिल फरमाया, ये मौला की कसम खा के कह रहे हैं। अब एक आदमी कहेगी मुझे अली से बड़ा प्यार और तोहीन करे सैयदना सिद्दीक अकबर की, उसने अली की कसम का क्या ख्याल रखा, वो हजरत अली मुर्तजा की कसम की क्या इज्जत रखी है, वो इस बात में गौर खोज करे। और हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब नबी अलैहिस्सलाम मेराज से वापस आ रहे थे, तो आपको पता है मेराज का वाकया मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा सारे पैगंबर भी आ गए, फिर सातवें आसमान की सैर करके लामकान से खुदा से मुलाकात करके सरकार आए, तो आपने फरमाया जबरील वाकया तो ये सारा ठीक है और तुझे पता है मुझे पता है मेरे खुदा को पता है, लेकिन मेरी कौम कैसे मारेगी, वो तो समझ नहीं पाता मारे कैसे मारेगी। हजरत जबरील अमीन ने अर्ज किया यो सत्य को काबू बकर वह सिद्दीक, क्या हुजूर तुम्हारी तस्दीक अबू बकर करेगा क्योंकि वो सिद्दीक है, तुम्हारी तस्दीक वो करेगा। चुना के हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए, जब सुबह हर बंदे को पता है कि कोई ना कोई हर बंदे की कमीशन होता है, बाद लोग कहते हैं बड़ी बड़ी बातें छोड़ना, बनाते जाना, झूठ बोलते जाना या बड़ा को बड़ा करते जाना, बाहर उपड़े छह लोग होते हैं, क्या अपनी फितरत होती है, मुकाम अपना अपना, नसीब अपना अपना। अबू जहल आया सुबह सुबह उसी रात हुजूर अलैहिस्सलाम से कहता है कि कोई नई बात, आपने फरमाया सुन लिया एक नई बात है, ऐसा लगा क्या नई बात, फरमाया बताओ तुम्हें, कहता हाँ, फरमाया कि इस तरह आज रात को जिब्रील अमीन आए, मैं मस्जिद हराम से गया हूँ मस्जिद अक्सा और वहां सारे अल्लाह के पैगंबर आए हुए थे, मुझसे भाई कितने गुजर गए और कि मैंने इमामत करवाई है, और फिर उसके बाद मैं गया हूँ पहले आसमान आगे दूसरे पे फिर तीसरे चौथे पांचवें छठे सातवें आगे सिदरतुल मुंतहा जन्नतुल मावा ला मकाम, आपने रब से मुलाकात करके आया और रास्ते में छठे आसमान मूसा अलैहि सलाम फिर मिले हैं, 50 नमाजें मिली थी वो 50 करते कराते उनके वसीले से 5 हो गए, तो इस तरह मैं आ जाया हूं। वो कह रहे हैं कि तो फिर मैं आया हूं तो मेरे वजू का पानी चल रहा था, बिस्तर गर्म था, दरवाजे कुंडी हिल रही थी, वो कहते हैं उसके दिमाग में नबूवत का मुकाम ही नहीं था, अपने कैसे समझता था कि आपने हमें क्या फरमाया, कह लगा कि क्या बात है, आप फरमाया हाँ ये बात है, कहने लगा लोगों में बैठे ये बात कह दोगे, आपने फरमाया हाँ बिल्कुल अल्लाह का नबी झूठा नहीं होता, बात कह दूंगा। उसने कहा कि सबसे पहले बुनियाद को पकड़ो, कहते ना पंजाबी में सबसे पहला मुंड नु फड़ो, कि सबसे पहले बुनियाद को पकड़ो, कि अबू बकर सिद्दीक हिल गया तो कई लोग हिल जाएंगे, वो सीधा गया बड़ी खुशी के साथ, कहता है अबू बकर एक बात बतला, आपने फरमाया हाँ बोल, कहता है एक बंदा ये कहे कि इस तरह मैं मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा गया, लाल बाग की सैर करके आया, पानी बचा रहा था, बिस्तर गर्म था, कुंडी रही थी, तो क्या बात तो मान जाएगा,
आपने फरमाया तू कहे तो नहीं मानूंगा, मेरा नबी फरमाए तो मान लूंगा। उसने कहा ये है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला फरमाया कि मेरा नबी फरमाए तो मान जाऊंगा। ये आपने तस्दीक जिब्रील अमीन ने कहा अल गबरान ग्रामी कदर ये थी शान सिदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अनहु जो सदाकत के हवाले से थे अब हिजरत की तरफ और उसने जो वाकया दादे तवज्जो फरमाए कि मुकाम सिद्दीक क्या हुजूर अलैहिस्सलाम के खिलाफ मक्का मुकरमा में इतना ज्यादा प्रोपेगेंडा शुरू हो गया। अच्छा हम लोग थोड़ी सी बात को बढ़ा जाते हैं जी कि हमारे खिलाफ लोग तो बात कर रहा है, ये कोई नई बात है, ये बड़ी पुरानी बात है कि जिसको जो बात अच्छी नहीं लगेगी तो वो तो उसके खिलाफ बात करेगा। लेकिन दुआ करें कि अल्लाह ताला सच्ची बात कहने की सुनने की तौफीक अता फरमाए, ये अल्लाह की बारगाह दुआ मांगा करें अल्लाह कल्बे सलीम अता फरमाए। तो उन्होंने प्रोग्राम ही बनाया कुफार मक्का ने। नामा पारा है अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है वाइज यमकुरु बिकल लजीना कफर लियुस्बितूका औ यक्तुलूका औ युखरिजूका वयमकुरून वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। ऐ प्यारे हबीब अगर याद करें जब काफी लोग तुम्हारे साथ चाल चल रहे थे कि तुम्हें कैद कर दिया या नौज बिल्ला शहीद कत्ल कर दिया या जिला बदर कर दे वतन से निकाल दिया, वो अपनी तदबीरें कर रहे थे और अल्लाह पाक अपनी खुफिया तदबीर फरमा रहा था। अल्लाह की खुफिया तदबीर सबसे बेहतर है। हुजूर अलैहिस्सलाम को हिजरत का हुक्म आ गया और दीन के लिए हिजरत करना ये मेरे नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। आप वजह फरमाए कि आज हमारी कितनी नस्ल शुरू हो चुकी है, हमारे जहन से मुहाजिर पंजाबी बलोची सिंधी का कंसेप्ट निकल ही सका, ये बात रसीद भी है हमारे। इसलिए कभी जो हिजरत की है दीन के लिए पाकिस्तान के लिए कभी उनको बुरा ना था। मामला हर बंदे का अपना अपना है, अगर किसी जमात में कोई दहशत कर दूसरे में कौन से सारे तहजीब पढ़ते हैं इसी तरह चलता है। लेकिन वो हाजिर लफ्ज की तो ही ना कभी करो और ना ही कभी जो लिसानियत है असबियत है सुबाइत है इस पर फख्र करो। नहीं अल्लाह के नजदीक इज्जत वाला वो है जिसके हाथ तक और परहेजगारी बस, ये मुसलमान हमारे यही मानना चाहिए। हुजूर अलैहिस्सलाम हिजरत को मिला रात का वक्त कुफार ने पहरा लगाया हुआ था और आप ये सुनते रहते हैं कि मेरे आका अलैहिस्सलाम की एक खुशबू थी कि सरकार जिस रास्ते से गुजरते थे खुशबू के हुल्ले आते थे, लेकिन काफिरों को खुशबू नहीं आती थी सरकार की। दो मिसालें अभी इसमें आ जाएंगी। अच्छा हिजरत की रात हुजूर अलैहिस्सलाम ने आपने बिस्तर के हजरत मौला अली को लुटाया और सरकार जब निकले कुफार ने पहरा लगाया हुआ था, ना काफर नबी अलैहिस्सलाम को देख सके और ना उसके सरकार की खुशबू सूंघ सके, सरकार चले गए। रात का वक्त है और सीधा सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला आपके दरवाजे पे नौ किया ताकदार सदाकत बाद तशरीफ लाए। अर्ज किया मेरे मां बाप पे कुर्बान हो जाए आपका कैसे आना होगा। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अबू बकर हिजरत का हुक्म मिल गया है और हम मक्का पाक को छोड़ के निकल रहे हैं, अब देखें घर छोड़ना या उस वक्त किसी का साथ देना जब मौत नजर आ रही है और तलवारें ही तलवारें और पता होगा किसी ने पकड़ लिया तो बचने वाली कोई सबील नहीं। इसको दोस्ती कहते हैं, इसको सिर्फ रफाकत कहते हैं, ये है फ्रेंडशिप। अर्ज किया हुजूर जैसे इरशाद फरमाए हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपने घर से निकले और आपके बाप बूढ़े थे और मैंने किताबों में पढ़ा है कि इतने बूढ़े थे नबीना हो चुके और कहते कि बच्चियां जवान है कहां गया अबू बकर, तो आपकी बेटी ठीकरियां लेकर इस तरह कपड़े में डाल के कहती बाबा जी देखो हमारे पास बड़े पैसे हैं, ये पैसे हैं। इस तरह उनके दिल को थोड़ा सा सुकून हो जाता है क्योंकि फिक्र था। जब सैयदना सिद्दीक अकबर नबी अलैहिस्सलाम के साथ चल रही है तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पांव के अगले हिस्से से जो पंजा इसमें चल रहे ताकि खोजी को खुरे का पता ना चले हुजूर अलैहिस्सलाम के
पांव भर के जख्मी हुए और ताजदारे सदाकत करते हैं हजूर आप मेरे कंधों पे सवार हो जाए और सरकार में आपको उठाकर ले जाता हूं। अल्लाह हू अकबर। आप देखें कि अगर किसी निस्बत की चीज सरकार से हो जाए तो बड़ी आला बन जाती है। आज मैं किसी दोस्त से पूछा इशारा कर समझ जाना क्योंकि उम्मत आगे ही फिरका वरीयत में शिकार है। हम कोई सिमत लेकर चलना चाहते हैं कि अल्लाह ताला करे हमें मोहब्बत रसूल मिल जाए। कि किसी दोस्त ने कहा, मैंने उससे पूछा यार ये जो घोड़ा है क्यों निकाल दे, कह रही हमारी एक इज्जत है। मैंने कहा क्या दर समय थोड़ा सा समझा दे ये क्या किया। कहा तो तशबीह कर दिया इमाम हुसैन के घोड़े के साथ। मैं कहा ठीक है उस नसर से है, नसर से तो नहीं है तशबीह कर दिया। यार जिसकी तशबीह करते हो कि असल है कि नहीं, किस पर इमाम पाक ने सवारी की होगी, तो उसके ऊपर भी चादरें आगे उसके तरह तरह के खाने कितनी मोजा गोड़ और कितनी तुम उसकी किल्लत करते हो। लेकर ये देखो कि जिस पर हुसैन के नाना जान ने सवारी की है उस अबू बकर का क्या मुकाम, उस अबू बकर की क्या शान। मैंने कहा उनकी तोहीन करते हो और यहां मामला क्या बरक्स है। इसलिए आओ सीधी बात की तरफ, आओ इल्म की तरफ, हकीकत की तरफ। हकीकत क्या है? आपको दावत देता घर के अंदर कीड़े मकोड़े होते, जानवर होते, अंदर सांप होते हैं, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम को इतना अजीज इतना प्यारा जाना कि जान से बढ़ के सैयदना सिद्दीक अकबर ने अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की हिफाजत की, जान की परवाह, अंदर के बाहर को साफ किया। आपने कई दफा ये वाकया सुना कि एक सुराख रह गया था वही आपने रखे तशरीफ लिया और नबी अलैहिस्सलाम गार में आए और सरकार का सर अनवर अबू बकर सिद्दीक की गोद में है। कितनी अजमत वाली आला बोल है कि जिसमें अल्लाह के हबीब का सर है, सर अनवर है, बेमिसलो बेमिसाल सर अनवर। और सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु साहब ने डंग भी मारा, आपके आंसू जरूर बहे लेकिन आपने हरकत नहीं की। सरकार लाबे दहन लगाया, वाकई मैं जाना नहीं चाहता उस तरफ क्योंकि बात रह जाएंगी, कई बातें रह जाएंगी। वो जो फरमाए वो जहर दूर हो गया और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के आंखों में आंसू है। सरकार ने फरमाया अबू बकर क्यों परेशान है, अर्ज किया हुजूर जो काफिर हैं घर के दरवाजे तक आगे मुंह तक आगे अगर अंदर आगे तो सरकार आपकी जान को खतरा है। आप तो क्यों फरमाए कि रब का इनात नहीं, कुरान पाक नाज़िल फरमाया हुजूर अलैहिस्सलाम ने पढ़ के सुनाई दो में से दूसरा। अब दो में से दूसरा कौन है कि पहले नबी अलैहिस्सलाम से बाद में अबू बकर सिद्दीक दाखिल हो, बाद में सरकार दाखिल हो गए तो जब नबी अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबी से कहा, साथी से कहा, साहिब से कहा ला तहजन इन्नल्लाह मअना, गम न कर बेशक अल्लाह ताला हमारे साथ, अल्लाह ताला हमारे साथ। आज भी अदब कहते हैं जे अबू बकर सिद्दीक तो बार में चले तो बेजो गलती कर दी, चीखते थे बार में। मैं कहा अस्तगफिरुल्लाह के बाद नसीबो काफिरों को तो उनकी आवाज नहीं, तुम्हें आज तक आवाज आ रही है चीखने, काफिरों को दरवाजे के बाहर आवाज नहीं आई और तुम्हें आज तक आवाज आ रही। वो तो सरकार के गांव में आंसू आ रहे थे और हदीस में आता है अर्ज किया सरकार उनकी आवाज आ रही है, मेरे आका ने फरमाया अबू बकर अगर वो यहां से आ गए तो हम यहां से चले जाए। सैयदना सिद्दीक अकबर फरमाते मैंने देखा एक दरिया था उसमें कश्तियां थी, फरमाया गांव ना कर देख अल्लाह ने रास्ते बना रखे। फरमाते फिर जब मैंने देखा उस तरह गार है
उन्हें पता चल गया अल्लाह ना अपने नबी को रुसवा करेगा ना नबी के मारने वालों को रुसवा करेगा। अल्लाह पाक का वादा है कि यौम ला युखज़िल्लाहु वल्लज़ीना आमनू माअहु, अल्लाह पाक ने फरमाया मेरे सोने नबी तेरा रब ना तुझे रुसवा करेगा ना तेरे साथ ईमान लाने वालों को रुसवा करेगा ना मोमिनों को रुसवा करेगा। पक्का हो ईमान तो मेरा खुदा इज्जत आ फरमाएगा दुनिया में भी आखिरत में भी। अलगर्ज तीन दिन घर के अंदर रहे और नबी अलैहिस्सलाम से सोबत का फैल ले रहे। और याद रखना ये बात, मुर्शिद हो कामिल और जब उसकी नजर उठ जाती है तकदीर बदल जाती है। अलामा इकबाल ने कहा था कि निगाहें मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें, जो हो जोके यकीन पैदा तो कट जाती है जंजीरें, ना तख्तो ताज ना लश्कर सिपाह भी है जो बात मर्द कलंदर की बारगाह में है। क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम तवज्जो ली और ये तवज्जो सरकार ने फरमाया जो अल्लाह पाक ने मेरे सीने में डाला मैंने अबू बकर के सीने में डाल दिया। आगे सिलसिला दरसिले बातें चलती रही। इस दौर में मसनूई चीजें काफी हो गई हैं, सही इमाम में मुर्शिद को पहचाना ये बड़ी मुश्किल बात है। अल्लाह से दुआ किया करें बखिया मैं सब जानकी में जाना चाहता आप मुझसे उसमें ज्यादा समझदार ज्यादा बातें जानते हूँ। कैनेडा में आगे देखा कि मोरवी से ज्यादा लोग ज्यादा जानते हैं बातों को, तो इसलिए मैं ज्यादा चुप के रहता हूँ। तवज्जो फरमाए कि तवज्जो से काम बन जाता है। किताबों में आता है कि मौलाना रूम रहमतुल्लाह एल का एक बवर्ची था, आपके मेहमान आ गए, फरमाया कुछ लेके आ गया। आपको पता है कि अल्लाह वालों का लंगर अल्लाह वालों के बारगाह से दस्तरखान चलता रहता है। बवर्ची गया तो वहां ना तेल थोड़ी लकड़ थी, आग कैसे लगाओ? उसने अपनी सलवार को आग लगाई, उसकी किडनी जल गई। और मौलाना रूम रहमतुल्लाह ने देखा इसने ना फरमानी निकली कि किडनी जल गई। आप उस पर तवज्जो फरमाई, उसको सीने से लगाया, लोग कह रहे पता नहीं चलता था कि मौलाना रूम कौन है और इनका बवर्ची कौन है। और आज भी सूफिया इकराम फरमाते हैं जो मौलाना रूम की रूहानी निशिस्त है ये उसी बारगाह में लगती है, उनके मजार में लगती है। वल्लाहु अलम बिस्सवाब, तसव्वुफ किताबें पढ़े तो बात हीरा साहब ने खुल जाएगी। हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह तआला आपको पता ही है कौन, ये इमाम रब्बानी जिले सर की पीरो मुर्शिद है। इमाम रब्बानी के पीरो मुर्शिद जिनके मिजाज में अल्लामा इकबाल ने हाजिरी दी और कहा कि हाजिर हुआ मैं मुजद्दद की लहर पर जेरे फलक लहर के मतले अनवान गर्दना झुकी जिसकी जागीर के आगे अल्लाह ने किया जिसको बर वक्त खबरदार। फरमाया कि ये वो कब्र है, अल्लामा इकबाल ने कहा कि आसमान से नवार तजल्लियात की बारिश इस पे हो रही है, क्योंकि अल्लाह वालों की कब्र जन्नत के बाग होती है। तो इनके पीर और मुर्शिद इमाम रब्बानी के ख्वाजा बाकी बिल्ला रहमतुल्लाह तआला इनका मिजाज भी देरी में है। तो हजरत ख्वाजा बाकी बिल्ला का एक बवर्ची था, नान भाई उसको बोलते थे, मेहमान आ गए, आपको पता था लंगर खत्म हुआ है, आप लोग नान भाई भाई कोई मेहमान जो है ये भूखा ना जाए, जैसे भी हो सकता है इंतजाम करो। नान भाई ने लंगर से जैसे हो सका कुछ लेके आया और ख्वाजा बाकी बिल्ला राजी हो गए। और ये कि कभी कभी वक्त ही निकाह होती है, बस एक पढ़ जाए तो पढ़ जाए। आपने फरमाया और मांग क्या मांगना है, कह लगा कि मुझे बाकी बिल्ला बना था। फरमाया अपने सिर से ज्यादा मांग लिया, तू बर्दाश्त नहीं कर सकता। अर्ज क्या नहीं हजूर देना तो ये तो बाकी पे रहने दो, बस मैं रोटियां पकाता हूँ और लंगर लोग आते हैं, देना तो कुछ देना है तो मुझे बाकी बिल्ला बना। आपने फरमाया चल अंदर, जब अंदर गए आपने तवज्जो डाली और सीने से लगाया, आप वो जो नान भाई था उसे तड़पना शुरू कर दिया। किताबों के अंदर लिखा हुआ है कि आदमी पहचान नहीं सकता था कि इनमें ख्वाजा बाकी बिल्ला कौन है नान भाई कौन है, बस इसी से एक पहचान होती थी कि ख्वाजा बाकी बिल्ला वो तो उसी तरह थे लेकिन नान भाई बदहोश था और 3 दिन तक बेहोशी के हाल में रहे, उसी में वसाल हो गया, इंतकाल हो गया। ये है अल्लाह वालों की तवज्जो।
और मैं बात करने लगा हूँ एक और भी ये तवज्जो जरा रूह बढ़ जाती है असाबिका के मुद्दे का वाकई आपने सुना चलो उसको छोड़ दें वो पहली उम्र की बात इस उम्र में ये बात किसने लिखी है तवज्जो रखे बात को काटना नहीं आगे पीछे नहीं करना पूरी बात मुझे सुनी ये बात लिखी है मौलाना शरीफ थानवी साहब ने एक दो पीरो मुर्शिद आजीम दादरा माजरे मकी रहमतुल्लाह तआला अलैह उन्होंने भी ये बात लिखी है वो बात क्या है कह रहे जुनैदे बगदादी रहमतुल्लाह तआला कौन जुनैदे बगदादी जिनको दादा साहब ने सैयद उत्तैफा लिखा है कश्मीर में शरीफ में सैयद उत्तैफा इन जब बैठते थे ना तो एक कुत्ता भी आकर पीछे बैठ जाता था एक दिन किसी मौज में थे ये उन्होंने कहा मैं आपको बात बात सुना रहा हूँ आगे क्या है वो आप जाने और वो बात जाने कुत्ता भी आकर बैठता था तो कहते हैं जुनैदे बगदादी ने इस तरह कुत्ते की तरफ देखा देखा तो कुत्ता भी इस तरह हिला जुला और बाद में कहते हैं 20-30 कुत्ते वो जहां बैठता था तो जानू उसके पास बैठ जाया करते थे ये क्या है वो जाने और वो जाने मैंने आपको बात सुना दी कोई इस तरह जो जानवर होते हैं उनकी कफीत बदल जाती है असाबे काफ को 309 साल का खानसा अल्लाह पाक ने बार में रखा अल्लाह पाक कल्लबहुम ज़ात अल-यमीन व ज़ात अश-शिमाल उनकी करवटें हम बदलते हैं तो जोर के लड़ एक जानवर लगा है कुत्ता उसकी करवट भी खुद मेरा खुदा फरमाता है कल्बहुम बासितुन ज़िराई बिल वसीम वो कलाइयां बिछा के बाहर के दाने में दरवाजे पे बैठा हुआ उसका जिक्र भी आ गया तो अगर सिदना सिद्दीक अकबर तीन रातें हैं और ये खान वाली रात जो है तवज्जो ली सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब बाहर निकले तो मुस्लिम शरीफ के अंदर आता है आदमी था नाम उसका असरा था उसने पीछे से घोड़ा चढ़ाया हजरत सैयदना सिद्दीक के हुजूर पकड़े गए क्योंकि पीछे सुराका आ गया और घोड़ा उसका बहुत तेज सही दौड़ तेज घोड़ा उसका हजूर अली फरमाया गम ना कर आगे चले जब वो करीब आया उसका घोड़ा जमीन में धंसा ठोकर खाई गिरा गिर सा कहने लगा कि मुझे दुआ करो कि मैं बच जाऊं तो मैं वापस चला जाता हूं नबी अली सलाम ने दुआ फरमाई लेकर उसको असर ना हुआ फिर पीछे भागा थोड़ी देर के बाद फिर उसका घोड़ा जमीन धंसा यहां तक कि आग निकली जमीन से और चीखने लगा कहता है जोश मुझे माफ कर दो और मैं वापस चला जाता हूं दुआ करो कि मेरा घोड़ा निकले आपने दुआ फरमाई घोड़ा जमीन से बाहर निकला है फिर आपने फरमाया उस सराका आ जा तू पीछे आया सुन वो कैसा वक्त होगा कि जब किसरा के सोने के कंगन तेरे हाथ में पहनाए जाए ईरान का जो बादशाह था आदिल लोग फरमाया कैसा वक्त होगा जरा देखना कि सहाबे के कीदे क्या थे सहाबा का ईमान क्या था मुझे नहीं समझ आती है दोरे हल के मुबल्लिग अपने नबी की शान को छुपाते इसमें बेहतरी नहीं बयान करो हदीस इतनी प्यारे आका की शान बयान करो कि लोग शान सुन सुन के मुसलमान होते जाए कि जिनके नबी की शान है उस ईमान का क्या आलम होगा हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया किताबों में आता है इससे आगे बात बात में कर लिए बात पहले मुकम्मल कर लिया कि हजरत सराका मुसलमान हो गए और बूढ़े ज़ईफ हो गए तो जम्मू में भी जाते किसी ने कहा कि सराका तुम्हारी जिंदगी का आखिरी वक्त आ गया कहते हैं खुदा की कसम उस वक्त तक नहीं मरूंगा जब तक ईरान फतह नहीं हो जाता नहीं मरूंगा क्योंकि मेरे नबी के मुंह से जो बात निकली वो बात सच्ची होती है ईरान फतह भी होगा और उसके बाद किसरा के सोने के कंगन भी होंगे और मेरे हाथ में मैं नहीं मरूंगा जितनी मेरी उम्र हो जाए ये सहाबा का ईमान था अल्लाह अकबर आला सरकार के पास सैयदना अबू बकर सिद्दीक का दौर आया उनके बाद फारूक आजम का दौर आया और फारूक आजम के दौर में ईरान फतह हुआ और सोने के कंगन जब आए आप फरमाया कहां है सराका हाथ आगे कर सहाबा बैठे हुए थे असाथी ने अर्ज किया अमीर मोमिनीन मर्द के लिए सोना पहनना हराम है फरमाया पीछे हट जाओ उमर तुमसे ज्यादा मसला जानता है ये वही जुबान है जिसने सोना मर्द के लिए हराम किया है उसी जुबान ने सराका के लिए हलाल कर दिया इसलिए यार सराका को सराका ने कंगन पहने तो कहते खुदा की कसम ये उमर ने नहीं ये मेरे नबी ने मुझे दिए थे ये मेरे नबी ने मुझे दिए थे कहते लोगों देखो मेरे नबी की बात सच्ची निकल रही है आग सराका वापस चले गए हुजूर अलैहिस्सलाम के साहब अबू बकर सिद्दीक है गार से सफर आगे जारी
रास्ते मुंह में मोहब्बत की झोपड़ी आ गई। ये बड़ी मेहमान नवाज कौन थी है? आपने दरवाजा घर खटखटाया, मेहमान ने कहा कौन? कहा दो मुसाफिर हैं, हमें दूध चाहिए। उम्मे मालिक कहती मेरी बकरियां तो हैं लेकिन उनमें दूध नहीं। हुजूर ने फरमाया उम्मे मालिक इजाजत दे। उसने इजाजत दी तो ताकदारी कायनात ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर अल्लाह पाक का नाम लेकर बकरी पे हाथ रखा, उसके थन दूध से भर गए और इस तरह सारी बकरी में दूध आ गया। यहां तक उम्मे मालिक के सारे बर्तन भर गए, दूध खत्म नहीं होता। सरकार ने इस्तेमाल कर किया, तशरीफ ले गए। उम्मे मामद का खामद आया, उसने कहा कि बकरियां तो इस तरह बड़ी कमजोर, ये क्या हुआ? उसने ये वाक्या सुनाया, कहा कि बड़ी प्यारी शक्ल वाले, आज तक मैंने इतने हसीन देखे नहीं है। और का मदीने जा रहे हैं, यसर उसको अगर नाम था मदीने का, वहां जा रहे हैं। चुनाचे हुजूर अलैहिस्सलाम जब वहां से निकले, किताबों में आता है कि टोटल 80 बंदे थे जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को पहले देखा हुआ था, जो यसर मदीने के थे, बाकी लोग नहीं जानते। और लेकिन वो इंतजार में थे कि सरकार ने तशरीफ लाना। और जब एक सिद्दीक है और दूसरे सरकार है, जब ये वादी तारा बताई, ये वादी सनियत बता घाटी है, इससे जब ये जाहिर हुए तो अहले मदीना नाद पढ़ना शुरू कर दी कि तारा अल बद्र अलैना मिन सनियत बताई, कि हमारे ऊपर सनियत बता उस घाटी से 14वीं रात का चांद जो है ये नमूदार हो गया, रोशन हो गया। मुस्लिम शरीफ के अंदर ये वाक्य आता है, ये शेर भी आते हैं कि तारा अल बद्र अलैना मिन सनियत बताई वजब शुक्र अलैना मा दारिल्लाह दाई। असल लोग आगे बढ़े, उन्होंने आगे सरकार की बजाय अबू बकर सिद्दीक के आंसू में शुरू किए, ताकि ये सरकार है, क्योंकि तवज्जो जो तीन तो इतनी पड़ी पहचान नहीं सकते अबू बकर कौन है सरकार। आपने मैंने तवज्जो की बातें सुनाई ना, तो तीन दिन में क्या नवाब तुझे लिया होंगे। हजरत सईद ने सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने अर गया सरकार बैठ गए, सरकार बैठ गए, आपने अपनी चादर ली वज़ल्ला लिदाई अलैहि सलातो सलाम और अपनी चादर नबी अलैहि सलातो सलाम के ऊपर कर दी, ताकि लोगों को पता चल जाए कि चादर का साया करने वाला गुलाम है और चादर के नीचे आने वाले इमाम और ये आका अलैहि सलातो सलाम है। आल हजरत ब्रदरान इकरामी कदर हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु आ मदीना तैयबा में सरकार के साथ है। अब देखिए बदन छोड़ा, सब कुछ छोड़ा, तो नबी अलैहि सलातो सलाम ने आपने इस प्यारे दोस्त से, प्यारे यार से वफा कैसे किया कि नबी अलैहि सलातो सलाम ने अपना मशीर बनाया सैयदना सिद्दीक अकबर को। ये जो आयत पाक नाज़िल हुई वशाविरहुम फिल अमर चौथा पारा, क्या मेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपने गुलामों से मशवरा कर लिया करें। उलमा ने लिखा है ये हजरत अबू बकर सिद्दीक की शान में नाजिल हुई और नबी अलैहि सलाम फरमाया कि इन्नल्लाह अमरनी आन तस्तशीर अबा बकर, कि मेरे रब ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं हर मामले में अबू बकर से मशवरा किया करूं, इसलिए मशवरा करता हूं, ये मेरे खुदा का हुक्म है। तो हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर ने नबी अलैहि सलातो सलाम को तन्हा ही छोड़ा, सहाबा बैठे हुए हैं। हुजूर अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया मेरे सहाबा आज तुम में से रोजेदार कौन है? अबू बकर बोलकर मैं रोजेदार। फरमाया तुम में से किसी ने जनाजे में शिरकत किसने की है? अर्ज किया हुजूर मैंने। तुम में से खिराज किसने की है? अबू बकर से सब हूँ आगे बढ़े हुजूर मैंने। मेरे आका अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया कि जिसके अंदर ये लामते पाई जाए मैं अल्लाह का नबी कह दो बंदा जन्नती है, वो बंदा जन्नती है। और हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला ने हुजूर अलैहि सलातो सलाम तशरीफ फरमाए, सरकार एक बात कह रहे हैं, वो बात क्या है? फरमाया कि 360 खसलतें सिफात हैं, उनमें से एक भी किसी के अंदर अगर पाई जाए तो वो जन्नती है। आज देखिए ना, डॉक्टर कहते हैं कि बंदे की हड्डियां हैं जोड़ी 360 हैं, वो ये जो मेडिकल कहते हैं साल के दिन जो है इतने 360 हैं, हर बंदे ने अपना अपना हिसाब लगा रखा है। नबी अलैहि सलाम फरमाया कि 360 ऐसी देखियां हैं, उनमें से एक सिफत भी अगर किसी के अंदर पाई जाए तो वो जन्नती है।
حضرت سیدنا صدیق اکبر بولے عرض کیا کہ حضور عمر 360 میں سے کیا میرے اندر بھی تو صفت ہے؟ میرے آقا نے فرمایا کلکم فی کو ابو بکر ساری صفتیں تیرے اندر ہیں، وہ ساری صفات تیرے اندر ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضور علیہ السلام کے ساتھ سیدنا صدیق اکبر ہیں، مدینہ پاک کے ساتھ ایک ہے پہاڑ، اس کا نام جبل احد۔ حدیث میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا احد مجھ سے پیار کرتا ہے، میں اسے پیار کرتا ہوں۔ اگر کوئی پہاڑ ہو کر، پتھر ہو کر آپ نے نبی سے پیار کرتا ہے تو نبی اس سے پیار کرتے ہیں، تو جو نبی کا غلام ہو کے درود پڑھتا ہے میرے نبی اس سے پیار نہیں کرتے، تو اس سے ناراض ہوتے ہیں؟ نہیں۔ حضور علیہ ترمذی شریف کے اندر حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا اعلان نبوت سے پہلے جو پتھر مجھ پہ درود پڑتا تھا میں آج اس پتھر کو جانتا ہوں۔ لاؤ ترمذی باب الملاد النبی کر کے دیکھ، اس کے اندر یہ لکھی ہے حدیث پاک، میں آج اس پتھر کو جانتا ہوں۔ میرے بھائیوں ذہن میں یہ بات رکھیں، اگر پتھر کو نبی جانتے ہیں یہ مجھ پہ درود پڑتا ہے، تو جو اشرف المخلوقات انسان اپنے نبی پہ درود پڑتا ہے میرے نبی اس کو بھول جاتے ہیں؟ نہیں، سرکار نہیں بھولتے، ہم بھولے بھولے ہوئے ہیں، سرکار اپنے ملک کو نہیں بھولے۔ اللہ اکبر۔ عرض قبلی ہو جائے، حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ مجھ سے پیار کرتا ہے اور میں اسے پیار کرتا ہوں۔ ایک دن سرکار کے ساتھ ابو بکر صدیق تھے، سیدنا فاروق اعظم تھے اور سیدنا عثمان غنی تھے۔ کیسا سما ہوگا، کیسا یہ لمحہ، کیسا وقت ہوگا کہ جب سرکار کے ساتھ سرکار کے یہاں۔ اللہ اکبر۔ اسی کسی شاعر نے کیا خوب کہا، شاعر کہتا ہے کہ جب حسین تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسین تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، بن دیکھے فدا ہے ہر کوئی دیدار کا عالم کیا ہوگا، ربول پہلے بن جب چاند سے روشن ایڑی ہے رخسار کا عالم کیا ہوگا، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ جب کہ شب خدمت میں ان کے تھے ابو بکر عمر عثمان و علی، جس وقت تھے خدمت میں ان کے ابو بکر عمر عثمان و علی، اس وقت رسول عربی کے دربار کا عالم کیا ہوگا، ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر، ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ میرے آقا علیہ السلام کے ساتھ یہ دوسرے تھے، آپ جبل احد میں تشریف لے گئے اور جبل احد میں خوشی منائی، الا اس حدیث میں آتا ہے ہلا شاسم جبل احد ہلا، حضور علیہ السلام نے اس پر اپنے پاؤں سے ٹھوکر لگائی، فرمایا رک جا، تیرے اوپر ایک نبی ہے ایک صدیق ہیں دو شہید۔ بڑے سے آسطہ کی حدیث ترمذی نے پڑھے، اس میں لکھا ہو مشکات میں لکھا ہو، نبی علیہ السلام دو شہید ہیں ایک صدیق ہے، عمر عثمان ادھر تھے، اور صحابہ کا یہ ایمان تھا ہماری موت کیسے آئے گی ہمارے نبی اس کو بھی جانتا، ورنہ صحابہ یہ کہہ دیتے کہ حضور آپ کو کیا پتا، نعوذ باللہ، جیسے کہ آپ کا نبی کو تو اپنا نہیں پتا، استغفر اللہ، توبہ کرتا ہوں تو آخر
तुम्हें कुरान पढ़ के ये पता, तुम्हें पता चल गया कि नबी को अपना, नबी को अपना पता नहीं। तुम्हें कुरान पढ़ के ये समझ आएगी, ना बिल्कुल कोई तर्जमा ये नहीं है। तो आज मैं समझाऊं तर्जमा क्या। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने 10 हस्तियों को अशरा मुबशरा जिनको दुनिया में जन्नत की बिशारत दी। अगर ये कहें कि नबी अलैहिस्सलाम को पता नहीं तो अशरा मुबशरा का मफहूम खत्म हो जाता है। और इन अशरा मुबशरा में से तवज्जो फरमाए हजरत सैयदना साद बिन अबी वकास, अब्दुल रहमान बिन औफ, हजरत जैद, हजरत तलहा, हजरत उस्मान, ये वो हस्तियां हैं यानी 6 तो वो लोग हैं जिनको अबू बकर सिद्दीक ने मुसलमान किया था, जिनकी तबलीग से ही मुसलमान अबू बकर सिद्दीक की ये शान है। इन अशरा मुबशरा में देखिए, और मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आज रात मैंने ख्वाब देखा है कि नबी जा रहे, कुछ नबी तो वो हैं जिनके साथ एक उम्मती है, बाद वो हैं जिनके साथ दो उम्मती हैं, बाद वो हैं कि जिनके पास एक भी उम्मती के लिए बेचारे जा रहे। एक मैंने लोगों का जमे गफीर देखा, मैंने कहा ये कौन है? तो जबरील अमीन ने अर्ज किया कि हजूर ये सारी आपकी उम्मत जा रही है। मेरे आका ने फरमाया कि 70,000 ऐसे होंगे जो बगैर हिसाब के मेरी उम्मत में जन्नत में जाए। मेरे आका तो ये शांति, ये खुशखबरी दे रहे हैं कि नबी की ये शान। अलगरस मेरे भाई, वक्त गुजरता गया, हजूर अलैहिस्सलाम ने ये एक खुशखबरी सुनाई। एक दिन सरकार मस्जिद पाक से बाहर निकले, आपके दाएं हाथ में अबू बकर सिद्दीक का हाथ था और बाएं हाथ में फारूक आजम का हाथ था। इस तरह से सहाबा का जमे गफीर था। इन जगमगारों में मेहताब गालिब क्या होगा? मेरे आका ने फरमाया सुनो मेरे सियाकियों, हा कजा नुबासु यौमल कियामा, जिस तरह आज हमें इकट्ठा देख रहे हो कल क़यामत वाले दिन इसी तरह हम इकट्ठे उठाए जाएंगे। और उम्र मोमिनीन ने ख्वाब देखा आयशा सिद्दीका ने के रजी अल्लाह तआला अन्हा जज़ा अल्लाह के एक चांद और दो सितारे और ये घर में उतरे। नबी अलैहि सलाम से अर्ज़ किया हुज़ूर मैंने ये ख्वाब देखा। मेरे आका ने फरमाया आयशा दुनिया के बेहतरीन 3 इंसान तेरे घर में दफन है और वही उजरा है गुंबद खजरा, सैयदा आयशा सिद्दीका वाला उजरा है। और जब हजरत हुज़ूर अलैहिस्सलाम का मज़ार वहां बना और सैयदना सिद्दीका कब्री का मज़ार वहीं बनी, आप देखे वही हदीस हम इकट्ठे उठाए जाएंगे तो सैयदना फारूक आज़म कब्र वहीं बनी। एक आदमी ने कहा अगर देखें जी 6 माह के बाद अगर सैयदा फातिमा का विसाल हो गया था, सरकार के विसाल के बाद, तो बेटी ज्यादा अकदार है या ये दोस्त? मैंने कहा तुम्हारे दिमाग में फतूर है, मसला नहीं, बात समझो बात क्या। जब सैयदा का रात को जनाजा उठा तो गैब से आवाज आई थी कि सैयदा की तरफ ले आओ। सियाबा ने देखा तो जन्नतुल मकीम में खुद ही कब्र तैयार हो चुकी। मैंने कहा पढ़ो किताबें क्या लिखा हुआ। ए सियाबा के हमारे मर्शा करो, मेरे आका ने तो पहले ही बिशारत सुना दी थी कि आयशा तेरे घर में दुनिया के बेहतरीन 3 इंसान दफन होंगे। ये सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हो, नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ाहरी ज़िंदगी मुबारक में इनको मुसल्ले पे खड़ा किया। बुखारी शरीफ के अंदर आता है आपने फरमाया अबू बकर हुक्म दो के नमाज पढ़ाए और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो नमाज पढ़ा रहे थे तो मेरे आका अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। देखो तो सही अबू बकर, तो सियाबा ने देखकर तस्वीर कहते हैं इस तरह सियाबा उल्टी उल्टी हाथ से ताले बजाएंगे कि सरकार आ गए और अबू बकर पीछे हटने लगे। नबी अलैहि सलाम ने इशारा किया नमाज को मुकम्मल करो। यानी सियाबा का ये मान नहीं था कि नबी को देखे तो नमाज जाती है, नहीं, अदाए दीद सरापा नियाज थी तेरी, इन्हीं को देखते रहना ये नमाज थी। तेरा इमाम बेहुजूर, तेरी नमाज बेसुरूर, ऐसे इमाम से गुजर ऐसी नमाज से। वो नमाज क्या नमाज? इस नमाज में तसव्वुर मुस्तफा, इस नमाज में अपने आका अलैहिस्सलाम का दम नहीं, ताज़ीम नहीं। तो कदर ये चमकता हुआ आफ्ताब, आफ्ताब सदाकत, वफादार, अमीर मोमिनीन, खलीफा पर हक, खलीफा बिला फसल, अफजल खल्क बाद नबिय्या अल मुरसलीन, हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपका विसाल मुबारक महीने में हुआ। तो आज के दरसे कुरान मजीद में यही दोस्तों से मशवरा भी हुआ और मैंने भी मेजर समझा
कि हमारे दोस्त जो हैं ये एक हमारे अंदर कमी होती है कि हम आते हैं एंड पे बैठो के आखिर पर ना पता है कि क्या हुआ है ना आखिर पता क्या हुआ है बस आए और मेरे गिरे चले गए नहीं पता इल्म सुनना इल्म को फिर याद रखना अपने लिए कसरत पैदा करिए तो पैदा करें कितनी आयतें तो ये बात गुजरी इसे गुजरी अगर आधी बात भी याद रह जाए तो मैं समझता हूँ कि इंसान की जो काफ़ी है अल्लाह ताला मुझे तौफीक अता फरमाए तो फिर ख्याल में शायद मुझे अगर गलती नहीं लग रही तो ये भाई बैठे हैं लगभग मैं क्यों तशरीफ लाए तो जितनी बातें हुई हैं आप में से अगर किसी बंदे ने कोई इतराज है कोई सवाल है तो अपने ना क्या बोलते हैं कि इस गुफ्तगू की हालत में रहते हुए आप कोई अगर वैसे कुछ है मसला पूछ रहे तो आप ज्यादा पूछ सकते हैं उसको इंशाल्लाह दुआ मांगते हैं इत्तेफाक को पता जाने का मदीना शरीफ जी लास्ट ईयर जी सब और अल्लाह ताला खालिक हर एक नसीब का इजारा वहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का रोज़ा था और जी और हमने मज़ारों का सफ़र किया पाकिस्तान में भी मैं लाहौर से हूँ तो दादा साहब वहाँ भी जाते रहे तो क्या वजह है कि हम लोग जो है जिस तरह से हम लोग मज़ारों पे जाते हैं वहाँ पे ट्रीट करते हैं कब्रों को वो बिल्कुल बरक्स था जो कि हमने वहाँ पर तो उसके बारे में आप क्या देखिए भाई पहली बात तो ये है कि हमें जब भी मज़ार की आज़ादी देनी है ना तो जितनी शरी सर्दियाँ उनको पेश नज़र रखना है बाकी उम्र की बदनसीबी से कई उम्र में इख्तलाफात हैं उन बातों को अगर हम छेड़ते जाइए करते जाएँ तो बातें लंबी होती जाएंगी मज़ारात पे डोट मटे करना या उनको सजदे करना ठीक है ये सब आराम काम है नजायज़ काम है नहीं करते चाहिए हमारे मसले की इजाज़त नहीं है लेकिन क्योंकि हमारी वाम जाहिल है वो हमारी बात सुनते मानते नहीं है अगर कोई दोस्त गुजार के बैठे तो हमारे शहर में एक मज़ार है काम वाली सरकार का उस पर इतनी हिंदू रसूमात करते हैं और पूरी सुनी और हमारे कोशिश की इसकी तरह कुर्बानी किया जाए जो डोलियाँ उठाते हैं ऊपर सरों के डोलियाँ दे रहे हैं डांस करते आते हैं मर्द औरतों वाले कपड़े पहने हैं औरतें डोलियाँ भी डांस कर रही हैं ये हर शाबकल्ला किसी भी आदमी जी ने कभी की तैयारी नहीं की नाच में है लेकिन क्या है ये सब जो आते हैं ये हमारे ऊपर से बातें हैं कोशिश जहाँ तक मुमकिन होता है नबी अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक कि जब कोई बुराई देखो तो अपने हाथ से रोको ताकत से नहीं तो जुबान से रोको नहीं तो दिल में उसको बुरा जानो कि ये जेहमान है ये बातें चाहिए बाकी रहा उलमाए कराम का अपने सूफियाए कराम का निजारत भी आदि देना उनसे फ्यूज़ बरकत हासिल करना बिल्कुल उम्मत के अंदर ये चीज़ है और कसरत से उलमाए कराम जो है वो सूफियाए कराम जो है ये बरकत फ्यूज़ बरकत हासिल करते रहे और यहाँ मदीने तैयबा में भी बिल्कुल मज़ारात थे आप यूट्यूब पे जाएं और जन्नत उल हकीक को क्लिक करें 1925 ठीक है इस पे आए तो आपको बिल्कुल मज़ारात नजर आएंगे और उसके फिर बाद आप फ्री पढ़ना शुरू कर दें तो आपको बड़े अलग वाली नजर आएंगे कहा कि मैंने अली मसाह के मज़ार पे आदमी ने यह फ़ायदा हासिल किया मैंने सलाम की मज़ार से ये फ़ायदा लिया या गजरा उद के मज़ार ये फ़ायदा लिया तो ये एक नज़रियाती तकसीम वर्क है मसल का जो इस मौजूदा हुकूमत के दौर में इसको ज़्यादा प्रमाण बना दिया गया अपने मुल्कों में जहाज को छोड़ दें तो वजारत की जो हाज़री है ये अल्हम्दुलिल्लाह अब तज़किरतुल औलिया किताब को पढ़ें उसमें आपको कई सदियों पुराना दादा साहब का नाम रहमतुल्लाह तआला तो 970 साल हो गए हैं आपकी मिसाल मुबारक ठीक है 900 आपका कोई खलीफा नहीं है कोई आपकी औलाद नहीं है बस एक किताब कशर महजूब उसका बाब नंबर 11 पढ़ के देखें उसमें आप लिखते हैं कि जब भी मुझे कोई परेशानी लायक होती है तो मैं हजरत ख्वाजा बाजी मुस्तवी रहमतुल्लाह तआला उनके मज़ार पे हाजिर रहता हूँ अल्लाह ताला मेरी परेशानी को दूर कर देता है ठीक है उसी में कशमीर में लिखते हैं कि जब पहली दफ़ा मुझे नबी अलैहिस्सलाम की याद हुई तो मैं दमिश्क में हजरत बिलाल हबशी के मज़ार पे बैठा हुआ था ठंडी ठंडी हवा चली मेरी आंखें बंद थी मुझे नबी अलैहिस्सलाम का दीदार हो ज़ियारत हो गई तो इस तरह जो गाले दीन से फैज लेना ये तो बार क्या एक मसले और कीदा है लेकिन मुझे आदत है मैंने पहले दीदी जो नजायज़ काम है वो नजायज़ है देखिए मिसाल के तौर पर अगर सर में दर्द हो तो सर को उतारना तो नहीं है इसके लिए इलाज करना है नाक में मक्खी बैठ जाए तो नाक में काटना तो नहीं इस मक्खी को उड़ाना है तो इस तरह हमें मज़ारात का जो शरी तरीका उसको बनाना है ना कि ये कि बिल्कुल इस बात को खत्म कर दें हाजिरी ना दे सके या कोई जाना सके या नहीं दे सके ये बातें नहीं है तो इसमें उम्मत इफराद और तफरीद का शिकार है दुआ करके अल्लाह ताला उम्मत को सही बात कहने की और मुतअल्लिम की तौफीक अता ठीक जी सिर्फ देखिए मैंने आपको बता दिया ना कि उलमा भी आज डांस कर रहे हैं
जो लोग लोरियाने के जाते हैं उलमा थोड़ा जा रहे हैं, जो पूरे शहर में टन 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 कर रहे हैं उलमा थोड़ा कर रहे हैं, तो रोकते हैं। लेकिन मसला ये है कि उलमा के बाद आपने तो देखा अपने मुल्क के अंदर एक आलमी दीन का इलेक्शन पर खड़ा होता है उसको मस्जिद में जवाब हो जाता है, तो ये तो हमारी कैफियत होती है। तो इसमें हम किस बात पर आप कहते हैं कि इसमें उलमा को बिल्कुल रोकना चाहिए, और उलमा रोकते हैं और बात कहते हैं करते हैं बात जो हक सच की बात करते रहते हैं। और कोई जिनमें सवाल एक और है, ये जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूसुफ अलैहि सलाम के बारे में जो मूवीज वगैरह यूट्यूब पर डाली हैं इनको देखना चाहिए? देखिए शायद मसला ये है कि इन्होंने सब ये खुद ही बनाई है, अगर उसके अंदर कोई गलती या खुफिया बात आती है तो उसे वो हमें काट देना चाहिए, डिलीट कर देना चाहिए। तो अगर वैसे ही मतलब है कि एक स्टोरी के तौर पर बनाई है तो मेरे ख्याल में बच्चों को दिखा देनी चाहिए ताकि उनके जहन में अपनी स्टोरी आ रही है, इसमें कोई गुस्ताखी का अवसर नहीं होता। उसमें कुछ काफ़ी ऐसी चीज़ें जो उनको ड्रीप कर देना चाहिए। ये तो मुसलमान है, हमें समझना चाहिए कि अगर कैसी गलत बात है तो उसको खत्म कर दिया जाए। अगर ठीक है वैसे सीधे स्टोरी की मैंने एक मूवी देखी है कि उनमें स्टोरी बनाई होती है बस ये स्टोरी, तो उसमें ठीक है मतलब कोई इतनी खास बात नजर नहीं है। और बच्चों को ये जो बच्चे ना करीबी इनको बड़ी आसानी से हम अपना वैसा जो है मुंतकिल कर सकते हैं अगर गलत बात उसको निकाल देना चाहिए। जी लेकिन अलावा साहब उसमें वो जो अंबिया इकराम के जैसे कोई अदाकार है जी वो उनको वो तो गुस्ताखी होगी ना उनकी जगह में अदाकारी, वो तो गुस्ताखी नहीं है, नहीं नहीं सही है, उनको निकाल देना चाहिए, डिलीट कर देना चाहिए, वो तो गुस्ताखी आ गया, वो तो की गई खत्म हो गई ना। और मैंने कि इमाम गजाली ने लिखा है कि जनाब ज़ुलैखा की शादी हो गई थी यूसुफ अलैहि सलाम के साथ, फिर उनकी औलाद भी हुई थी, और ज़ुलैखा भी आज के ज़रूर ही वाकया ज़रूर है, लेकिन इनका जो खाम था अज़ीज़ मिस्र वो मर्द नहीं था, तो इसलिए ज़ुलैखा बिल्कुल कुंवारी थी, अल्लाह पाक ने उनको पाक दामन रखा हुआ था, बस यूसुफ अलैहि सलाम की शक करना भी इसी बात नहीं। इमाम गजाली लिखा है उनकी शादी हुई पैदा औलाद हुई थी उनसे, तो हमें उनकी तो यही नहीं करनी चाहिए, ठीक है वाकई है वाकया है सब कुछ है, लेकिन उनकी भी अदबी हमें करनी चाहिए, बात बिल्कुल ठीक रखनी चाहिए। जी एक सवाल, छोटे जब होते थे जब सुनते थे अहले तशी की महफिल में जैसा नारा हैदरी या अली, अब आके मतलब अभी यहाँ पे आके तो ये बन रहा है कि यहाँ पर भी हमारे जो लोग हैं मस्जिदों में मतलब दूसरे नारों के साथ ये नारे लगाते हैं, तो ये नारे क्या हकीकत है और मतलब सही है कि नहीं है? देखिए बचपन में सुना था अहले तशी की पाकिस्तान के अगर आपने अहले सुन्नत की मजलिसों में गए हैं नारा हैदरी बिल्कुल लगता था, नारे तकबीर नारे साथ नारे हैदरी लगते, और आपने अगर पाकिस्तान की आर्मी को देखा है तो वहाँ भी ये नारा लगता नारे हैदरी, ठीक है अक्सर की आर्मी में अभी भी लगते हैं, निशान हैदर भी वही है। हाँ जी कुछ देर में बंद हुआ था लेकिन अभी फिर जारी है लगता है मुसलमान में, अपने अहले सुन्नत की मजलिसों में भी लगता है, इसमें कोई अहले तशी का ये नहीं है कि भाई अहले तशी कुरान पढ़ा तो हमने कुरान नहीं पढ़ना है, हजरत अली का मुकाम की शान भी बढ़ा के है अल्हम्दुलिल्लाह, हम उनके मानने वाले हैं, हम उनका भी इत्राम करते हैं, अगर कभी किसी मौका मुझे आपको मौका मिला हजरत अली मुर्तजा की शान पे गुफ्तगू करने का तो अब देखेंगे कि हमारा ईमान क्या है। तो इसलिए पहले सुन्नत का नजरिया है ना उसके अंदर नारे साल भी है नारे हैदरी भी है, और अब इस दौर में क्योंकि ये ज़्यादा शिया से मुनासिबत होती थी तो नारे तहकीक जो है ये भी सुनी उलमा नारे तहकीक और हाथ जा रहा होता है कि नबी अलैहिस्सलाम के सारे सहाबा जो है ये हाथ यहाँ उछलते हैं, तो नारे हैदरी से कोई ये नहीं कि आदमी नौजुल्ला शिया हो जाता है, ऐसी बात है कोई ऐसी बात नहीं, हमारा जो अबू बकर सिद्दीक की शान है आपने सुना है इसके बाद कोई शक वाली बात नहीं रह जाती, तो वैसे भी किसी के बारे में गुमान भी गलत करना गुना होता है जब तक आप खुद नहीं सुन लेते। बेसिक इसकी यह है कि लोगों में जोश व खरोश पैदा होता है, ठीक है यानी कि जिस तरह मतलब कि नारा लगता है लोगों में जोश व खरोश आता है, बस इसकी बेसिक यही है इसके सवाल क्योंकि पाकिस्तान से ही कॉन्सेप्ट बना हुआ है ना, मतलब तो यहाँ के नहीं बता रहा पाकिस्तान से कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि भाई जिस तरीके से अहले तशी है नहीं अभी आप क्या तो वो हमारे मतलब दिमाग में कॉन्सेप्ट है तो इस वजह से उसको मैंने किया, आजकल तो हर चीज जो है यूट्यूब मिल जाती है ना, अब किसी भी मतलब के अगर से कल ना तो किसी भी मतलब के सुनी कॉन्फ्रेंस करके लगा ले तो आपको मिलेगा नारा लगता है और बड़े बड़े जगह पुरानी वहाँ बैठे होते हैं। और हजरत अली ने तो उनकी बैत की पिछली नमाजें पढ़ी तो क्या पता की शान क्या है, इसलिए हम इन बातों के पहले अल्हम्दुलिल्लाह तो इसे हमारे दिल में जिस तरह सियाबा के अंदर मौलाना के अंदर भी है, और इस तरह के हजरत अली मुर्तजा के मुजाहिद इस्लाम तो आपने बड़ा याद किया है, आपके नाम के अंदर एक ऐसी कशिश है कि जब या अली या नारे हैदरी आता है
एक जोश पैदा होता है ईमान एहसास पाकिस्तान की अफवाह भी शुरू से यह नारे यही गा रहे हैं तो इस तरह जो है ना मतलब चलते कहते ना कि ये लतीफा बना हुआ है कि जो है ना कोई सिख थे ना उनका जो गड्ढे ने फंसे ऐसे गड्ढे च ये तो हर बंदे को पता होता है क्या है ठीक है इसमें ना तो हमने ये बनाया तो ना हम हटा सकते हैं बाकी हजूर अली सलाम तो सलाम जब दुरूशी पढ़ते हैं नातिन होती है तब तो कहता है तो भी पढ़ते हैं अब ये मतलब क्या है शरीयत के अंदर इसकी क्या जात है कुरान करीम में या अय्युहन नबी या अय्युहन रसूल या अय्युहन मुदस्सिर या अय्युहन मुज़म्मिल ये सारे रब्बुल आलमीन ने पाक नाम उतारा है ठीक है अब उसके बाद नबी अलैहि सलातो सलाम के सियाबा ने आया ये सरकार को इस तरह बात दिए नहीं दिए हम इस बात भी गौर करना है और मौलाना साहब से ये बात पूछना क्या विदाया बन आया नजर आता है कि जब झूठा नबी जो बना था मुसलमान एक कज़्ज़ाब उसकी फौजें और मुसलमानों की फौजें अबू बकर सिद्दीक की फौजों का जब आमना सामना हुआ तो मुसलमानों की फौजों ने बस नहीं मतलब मुसलमानों की फौजों ने नारा लगाया अल्लाह अकबर और उन्होंने भी नारा लगाया कि अल्लाह अकबर सियाबा कहते हैं कि हमारी जो तलवारें थी वो आपस में रुकने लगी टकराती टकराती कि वो हमारे भाई हैं जो अल्लाह पर कह रहे हैं और हम भी अल्लाह पर कह रहे हैं इतनी देर में सियाबा कहते हैं हमें नारा लगाया या मुहम्मद आओ और आगे से वो चुप हो गए खामोश हो गए तो हमें पता चला कि नबी अलैहिस्सलाम को नबी नहीं मानते ये मुसलमान कज़्ज़ाब को नबी मानते हैं ठीक है एक बात और दूसरी बात है कि हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह की कसाइद में हमारे साथ पढ़े आपने बिल्कुल याद है नबी अलैहिस्सलाम को पुकारा है मदद दी है कसीदा नुमान मेरे साथ हजरत असार इब्न साबित के जो अशआर हैं वो पढ़े उन्हें बिल्कुल याद है कि किया है और इस तरह उलमाए देवबंद में से जिनको शायद मौलाना साहब मानते होंगे मौलाना शरीफ खानी साहब हैं उनकी जो किताब है नशरुद्दीन फी ज़िक्र नबी हबीब उसके अंदर बिल्कुल मेरे सामने वो है तो ठीक है मैं आपको दिखा दूंगा उसके अंदर उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को याद करके पुकारा है फिर इसके बाद इंसान के पीर मुर्शिद हैं मौलाना अजीम दादुल्लाह माली मकी रहमतुल्लाह तआला उनकी पूरी एक नात है कि जरा चेहरे से पर्दे को हटाओ या रसूल अल्लाह मुझे हिजार तक अपना कराओ या रसूल अल्लाह पूरी नात कुली यादें मदादिया किताब का नाम है पूरी वो किताब है दो उलमाए जो बल्कि पीर मुर्शिद हैं और उसके बाद जो तबलीगी निसाब है सबसे पहला तो उसमें फजाले दुरूशी पढ़ के देखिए मौलाना ज़करिया साहब सहारनपुरी उन्होंने इसके अंदर अस्सलातु वस्सलाम ने किया रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रहमी लिखा हुआ उसके अंदर बकायदा ये सारी चीज़ें तो एक हकीकत है अगर किसी भी आलम दीन किसी बात का पता रहो तो हमें पता नहीं है फतवा मत देंगे ये ऐसा करना है गुनाह है ऐसा नहीं करना चाहिए नहीं तो इसलिए नजरिया जो सोच होती है ये अपना अपना होती है हर बंदे को उसकी तहकीक पे सलाम है कि इसकी कैसी तहकीक है हमारी तहकीक तो ये है कि हम नबी अलैहिस्सलाम की हर मुकद्दर बात को आम करें ठीक है बाकी अपने आप को फिरका वरीयत से बचा के रखें क्योंकि हम जिस कंट्री में रह रहे हैं इसमें भी जरूरत है कि हम इत्तेहाद या यकजहती के साथ अपने दीन को अपने इस्लाम को आगे बढ़ाएं क्योंकि हमारे ऊपर ये और कई तरह की जिम्मेदारियाँ आयद हो जाती हैं तो बाकी जिस बंदे का जो अकीदा नजरिया होता है वो तो उसकी गुफ्तगू से पता चल जाता है कि ये बंदा क्या बयान कर रहा है और कोई बात आपके जहन में ऐसी इंसान को पता चल जाए कि एक शख्स झूठा है और वो इमामत कर रहा है सुने झूठे के बारे में शायद अच्छा ये भी तवज्जो से बात समाप्त करना पहली बात इस दौर में सच्चा झूठा तो पता नहीं चलता कि आदमी कौन सच कह रहा है कौन झूठ बोल रहा है ये बड़ा अलमिया है मुसलमानों का हुजूर अलैहिस्सलाम से पूछा कि सरकार क्या मोमिन मोमिन बुज़दिल हो सकता है फरमाया हो सकता है आज क्या हुजूर मोमिन बखील हो सकता है कंजूस फरमाया हो सकता है आज क्या हुजूर क्या मोमिन झूठा हो सकता है फरमाया कि नहीं ईमान और झूठ एक सीने में जमा नहीं हो सकता और फिर नबी अली सलातो सलाम फरमाया कि मुनाफिक मोमिन की मुनाफिक की तीन निशानियां उनमें से एक यह है कि जब वो बात करता है तो झूठ बोलता है
बात करें तो झूठी बात करें, जो है भी माफूक हो जाएगा। खुद सोचिए उस बंदे को तो मामला बनानी चाहिए, जो पता झूठ बोले तो अच्छे जाए कि ये मामद को इसको मजाक ना समझिए, बहुत बड़ा बोल और दूसरों की इबादत है। कल क्यों करे दिन अल्लाह पाक की बारगाह में जाके हमने साथ देना है कि हमने जी कैसे किस अंदाज में कैसी नमाजें पढ़ाई हैं, और ये ना हो अल्लाह ताला माफ़ करे कि हम लोगों की नमाजें हमारे घर में पढ़ जाए। इसलिए ऐसी कोई हरकत भी नहीं करनी चाहिए कि जिससे झूठ का क्या, कोई ऐसी हरकत जैसे किसी बंदे को नफरत पैदा हो जाए और वो नमाज से या दीन से दूर भाग जाए, बल्कि बड़े अच्छे तरीके से इस्लाम की तबलीग और बड़े जानदारी के साथ करना चाहिए। आपको पता है कि भी ये शख्स जो है ना वो रेगुलरली झूठ बोल रहा है, क्या उसके पीछे वहाँ पे जमात करवाई जाती है कि आईएमएल के जमात को आपको पता है तो अपने लग पड़े तो नहीं नहीं होगा, आपको पता है तो लग पड़े। लेकिन इमाम साहब माना साहब जो उम्मती है वो अपने तो सारे झूठे ही हमने अपने को बदलना है, कुरान दी इसको नहीं बदलना, दीन पुराना नहीं, दीन बिल्कुल ना है, फारिग दीन है, दीन वही है तो है, हम मॉडर्न नहीं बनाना इसको, आपने बिल्कुल आपने उसी बात पे नबी अलैहि सलाम को फरमाया और अल्लाह पाक ने नाज़िल फरमाया उसी दीन पे काम लेना है। ऐसी नमाज से गुजर, ऐसे इमाम से गुजर, और किसी के ज़हन में कोई शरी मसला हो किसी किस्म का तो पूछ ले, थोड़ा सा वक्त अगर दुआ मांगे, खाना तो नमाज के बाद ही खाना है, इसलिए मैंने टाइमर रखा ताकि सवाल जवाब हो जाए, थोड़ा रिफ्रेशमेंट है खाना, अच्छा पहले है नमाज के बाद, अच्छा टाइम हो गया नमाज के बाद ही, और कोई शरी मसला आपके ज़हन में? टीवी पे एक ना बहस हो रही थी काफी, वो टूर पकड़ गई थी तो मैं आपसे शेयर कर सकता हूं। आपने अभी अर्ज़ किया कि जिस तरह वो शिया हजरात को घोड़ा निकालते हैं, नाम ना लो किसके पैसे बात, तो फिर वो घोड़ा निकालते हैं तशबीह के लिए करते हैं कुछ, तो उस पर बहस हो रही थी मिलाद, जो मिलाद नबी के ऊपर जो वहाँ पे तशबीह निकालते ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजा मुबारक की खाना का वक्त, तो वो हमने खुद देखा अपनी आंखों से, लेकिन हमें तो मतलब ठीक है हमारे लिए, तो लेकिन फिर वहाँ पे उन्होंने ये दिखाया, इवन के वो कहते टीवी पे ये दिखाया कि लोगों को कहा गया कि आप तवाफ करें उसके ऊपर मौलाना साहब वहाँ पे जो एक साहब थे जो कि मिलाद को मानते हैं, हम ही मानते हैं ऐसे बात नहीं, वो उसके ऊपर मतलब उस पर नाराज हुए कि जनाब ये ठीक है, ये इस तरह ठीक है, ये इस तरह की बिल्कुल बात होनी, पता क्या आपको मैं ये बताऊँ कि कुछ जहालतें ऐसी होती हैं जिन्हें चीज़ों में देखो मोहब्बत के और भी बड़े रंग हैं, हमें सबसे पहली बात तो यह है कि हम नबी अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम चलना है, सरकार की सुन्नत को जिंदा करना है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने फसाद उम्र के वक़्त मेरी एक सुन्नत को जिंदा किया अल्लाह पाक उसको 100 शहीद का सवाब अता फरमाएगा, वो इसलिए हमें ये नहीं कि ऐसे अमूर अंजाम दें कि जिनके अंदर यानी फाशी फैले, ये चीज़ आपकी सही है, लेकिन तवाफ करना खाने का बगैर सवाल किसी का भी जाएगा, इवन के नबी अलैहिस्सलाम के रोजा रखा का तवाफ करना भी जाएगा, हमारा ये अकीदा हमारा ये मसलक है, तो अगर वो लोग करते हैं तो गलत करते हैं, उनको इससे बचना चाहिए। मतलब शहीद भी जो है शहीद बदर जी जो आपने सुनाई है इसमें 100 शहीदों का सवाल वो भी शहीद है बदर जी, अच्छा एक सुन्नत को जिंदा करना, तो हमें चाहिए कि नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नतें हैं उन पर अमल करें, वो जो शरीयत होता है, लेकिन मिलाद का मकसद यही है कि उनकी की शान बयान करके हम अपने दीन की तरफ वापस आए, दीन की तरफ वापस आए, तो अगर ऐसे हमारे उम्र हों जो नापसंद शरीयत के अंदर, तो उनसे बच रहे हैं, उनको बचाना है, तो इसमें ये बात नहीं कभी बात अपने खिलाफ है तो सबसे पहले उसको कबूल करो, मैं ये बात गलत है, ठीक है इस बात को ठीक करना। ऐसा कि हम लोग जब छोटे थे तो हमारे दूसरे बहन भाई को वालिद को वालिदैन को बुजुर्गों को पेश कर सकते हैं। हदीस पाक में आता है कि मरने वाला डूबने वाले की तरह होता है और वो फरियाद करता है कि मेरे लिए कोई दुआ करे,
तो जब भी उसका कोई बेटा दोस्त या बाप उसके लिए बख्शिश की दुआ मांगते हैं तो उसको कब्र में उसका फायदा होता है। मिश्कात शरीफ की हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जन्नत में अल्लाह ताला एक बंदे का दर्जा बुलंद करता है और वो कहता है कि ये दर्जा कैसे बुलंद हुआ है, अल्लाह पाक फरमाता है कि तेरे बेटे ने तेरी बख्शिश की दुआ मांगी। ये मिश्कात है। और नमाज के अंदर आप ये दुआ भी पढ़ते हैं कि रब्बना अग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यकूम हिसाब। और ये बातें जो जो वक्त आगे जा रहा है ना, आप बड़ा कुछ सुनेंगे। अभी इधर कैलरी हमारे शहर में एक और बात सुनने को आ रही है, बंदा आया उसने एक हदीस मेरे सामने रखी, कह रहा है इसमें लिखा हुआ है जी कि बिस्मिल्लाह पढ़ो रखाओ, तो इसमें ये कहा है कि ज़बह करना ये ज़रूरी है। मैंने कहा ये शुरू करने वक्त की बात है, अल्लाह से डरो। हो गया अरबी ने त्याग फतवा दे दिया, क्या कि जो चिकन लाल है, ये बकरा लाल है, तो इनमें जहाँ से मिलता है बिस्मिल्लाह पढ़ो रखाओ, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, बगैर ज़रीहे के लाल है, बगैर ज़रीहे के हराम है। और ये जहाँ बिस्मिल्लाह हमारे पढ़ोगे शैतान उसमें शामिल होता, शिरकत नहीं करता, तो इस तरह ये जायज़ है। इस तरह क्योंकि इसकी वजह ये है कि जहालत जो है ना, जब जाहिल एक आदमी मिसाल के तौर पर 24 घंटों में से 20 घंटे सोते ही नहीं है, इसलिए उसका दिमाग मत मारी हुई है, वो क्या दीप को समझ मसला क्या बताएगा। इधर कानून को फोन लगाए हुए और एक दूसरे के मसले को भी मतलब मुफ्ती खुद ही बने हुए हैं। तो जो ये बात गलत है, जिसको पता नहीं है वो इलम वाले से पूछे। अगर इतना इलम साल होता तो हमारे 10-10, 12-12 साल के सिलेबस रखे हुए हैं ना, वो सिलेबस ना होते, दीन को समझने में बहुत मुश्किल काम है। तो इसमें वहीं से पूछा जाए जो साहब इलम जो दीन वाले होते हैं कि दीन इसमें क्या कहता है। अब दीन वालों में इख्तलाफ होता है, उनके आपने दलाइल उधर दलाइल उधर सुन लिए जाए, आपके जो चीज़ पर आपकी तवज्जो बढ़े उस पर बता दिया जाए। मशीन चल रही है और केसट चल रही है उसमें अल्लाह अकबर की, लेकिन जो जो शरीयत है ना ये तो है। लेकिन जो शरीर निकल गया वो पूरे हाथ से निकालना, एक मदीना स्टोर पे आता है उसपे हैंड स्लॉटर लिखा हुआ। चलो किसी का नाम ना ले मसला पे पूछना है, उसपे हैंड स्लॉटर लिखा हुआ, हैंड से हैंड स्लॉटर जो है ना ये जी मशीन वाला जो है उसमें ये कि कहते हैं कि कुरान निकालते हैं हम पढ़ने के लिए सुबह के टाइम, सुबह हमें ऑफिस जाने की जरूरत होती है, सुबह 6 बजे जाना है ऑफिस जाना है, तो ये होता है पंचसूरा जिसको कहते हैं कि वो होता है, तो उसमें सूर्य यासीन सूर्य रहमान जुमा पढ़ लिया हमने, तो हमारे साथी है तो वो कहते हैं यार कुरान में तुम पढ़ा करो, ये तुम पंचसूरा क्या पढ़ते हो, ये जायज़ ये भी बिदअत होगी, ये सही कह रहे हैं, टोपी पहना बिदअत है, रुमाल लेना बिदअत, तस्बीह पढ़ना बिदअत, और सारी बिदअत गिनी हुई बार देख रही है मजार पंचसूरा में नहीं पढ़ते, नहीं पढ़े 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 हैं मजार पढ़ा, अगर आप दुआ देखें ना मोबाइल पे आप दुआ कीजिए तो सुरान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व अलाकुरुल मुत्तकीन व सलातु व सलाम अला अशरफिल अंबियाए वल मुरसलीन وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب هذه المهديين وأولياء بيته وعلماء أمته أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين بحكمة السيد المرسلين परवरदिगार आलम हर जिस महफिल को अपनी बारगाह में शर्फ कबूल अता फरमा, परवरदिगार आलम तेरा जिक्र हुआ, तेरे पाक नबी का जिक्र हुआ, तेरे पाक नबी का नाम का जिक्र हुआ, जो तुम्हें अच्छा कलमा लगा है मेरे अल्लाह उसकी खैर हमारी कोशिश फरमा, मेरे अल्लाह हाजिरीन हाजिरात के सगीरा कबीरा गुनाह माफ फरमा, ऐ मालिक व मौला जिस तरह तूने सगीरा सिद्दीक अकबर को वफा अता फरमाई, इश्क अता फरमाई, मोहब्बत अता फरमाई, गुलामी अता फरमाई, मेरे अल्लाह उसकी हमें फैज अता फरमा, हमें सारी जिंदगी अपने पाक नबी की सोनी सोनी शान बयान करने की, सुनने की, सुनाने की तौफीक अता फरमा, कुरान पाक के नूर से हमारे सीने को रोशनी अता फरमा, ऐ मालिक व मौला इस बात बरकत महफिल का सदका हाजरीन व हाजरात के दिल में जो जो नेक तमन्नाएं हैं नेक लिए जाएं, नेक आशाएं और शर्फ कबूलियत अता फरमा, परवरदिगार आलम सब के बच्चों को अपने अपने वालिदैन का एहतराम करने की तौफीक अता फरमा, या अल्लाह माँ बाप को अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करने की तौफीक अता फरमा, सब को इसके अलावा कमाने की अपने औलाद को खिलाने की तौफीक अता फरमा, या अल्लाह गीबत से झूठ से चुगली से
किसी किस्म के नुकसान से दूसरों के दूसरे के बारे में बदगुमानी से महफूज फरमा। या अल्लाह हमें शर्रीन से, आसिदीन से, मुनाफिकीन से, काज़िबीन से महफूज फरमा। अपनी पनाह अता फरमा, अपने पाक रहमत, अपने पाक रब की रहमत का साया नसीब फरमा। या अल्लाह सबको हुज़ूर अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमा। नबी करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुतहरा को जिंदा करने की तौफीक अता फरमा। ऐ मालिक मौला।